मेरा बस डेंटिस्ट का अपॉइंटमेंट हो गया है, अब मेरा बैंक अकाउंट भी ब्लास्ट होने वाला है। आई वांट टू बाय समथिंग फॉर आदि। ये देखो, ये वही था जो शाहजहां ने मुमताज को गिफ्ट किया था। I hope you all are doing safe and sound and everything is well at your end. Well, today's video is going to be very, very cool and special because it's a gifting video. So I believe ki kabhi kabhi we should not look for occasions and we should keep gifting our loved ones something to make them feel special. So aaj ka vlog iske bare mein hai ki main ghar ke har ek member ke liye main kuch na kuch leke aayi, chahe wo baby ho, mere husband aadi ho, ghar pe jo kaam kar rahe hain meri didi ho. I wanted to make everyone feel special. Of course, occasion bhi hai, aisa nahi. So before we move into that part of the video, I'd like to talk about these two products here. They are the Mama Earth baby products. So one is the Mama Earth baby milky soft head to toe wash. So this is while you're bathing your baby, you can even use this as a shampoo and as a body wash. And this is the Mama Earth baby milky soft body lotion. Really, really good, guys. I love this product. Let me get into the details of these two products. Ye jo milky soft head or toe wash hai, this is tear free, certified toxin free, and it is made with oats, milk and calendula. And this one is also made with oats, milk and calendula, jo aapke baby ki skin ko bahut hi supple aur soft rakhta hai. And this is also 24 hours moisturization, which means I don't have to worry about my baby's skin being moisturized. Once I give my baby a bath and I use this, I can directly go to the next day. Beech mein cream lagane ki zarurat nahi hai. So these are the two products I received. Let me show you how exactly I use it on a day-to-day basis for Krishu. So as you can see, main ye do products roz Krishu pe use karti hu, and the best part is that even for the moisturizing lotion, you just need like one coin size drop and that is enough to kind of cover his whole body. Aur pata hai abhi Bombay mein na ye winters khatam nahi hue, usually feb ke mahine mein thoda sa summer aa jata hai, thodi garmi aa jati hai, and even here I'm still feeling very cold. So obviously if I'm feeling cold to Krishu ko bhi thandi lag rahi hogi. So I think this is just the best thing to do right now because his skin this way when I use these products doesn't become dry. I know that all you mothers out there also must be very concerned ki baby ki skin dry ho rahi hai, uske lips chap ho rahe hai, uska yahan pe pura dry ho raha hai. So you guys should try out this product, and if you guys want a discount, then all you have to do is use the coupon code THAKKAR2024 to get a 20% discount on the Mama Earth website and app. But these products are also available on Nykaa, Flipkart and Amazon and other retail stores near you. Let's now quickly jump into the gifting segment. Hi guys, I hope you're doing great. Well, as you can see, main gaadi mein hu aur main kahin pe ja rahi hu. Abhi to main signal mein atki hui hu. But मैं बस अपने डेंटिस्ट के यहाँ पे बैंड्रा में आई थी, अगर आप मुंबई से फेमिलियर हो तो, और मैं रहती हूँ मलाड में, सो इट इज लाइक अ 45 मिनट ड्राइव. और मेरा बस डेंटिस्ट का अपॉइंटमेंट हो गया है, अब मैं क्रॉस कर रही हूँ यहाँ का फेमस एल्को मार्केट. और मैं सोच रही हूँ कि यार एल्को मार्केट में ना बहुत सारे शॉपिंग होता है. जब मैं आई थिंक बस बॉम्बे आई थी तो यहाँ आती थी और एकदम रिजनेबल कपड़े यहाँ पे मिलते थे और मैं लेती थी यहाँ के कपड़े. बट अभी ना मुझे बहुत टेम्पटेशन हो रहा है कि मैं यहाँ से कुछ खरीदूं. कलर्स देख के आई जस्ट फील कि चल ना कुछ देखते हैं एल्को मार्केट में क्या क्या है, बट अपने लिए नहीं खरीदना चाहती अभी. आई वांट टू बाय समथिंग फॉर आदि. एक्चुअली हमारी एनिवर्सरी आ रही है, मुझे कुछ तो उसको देना है, तो मैं सोच रही हूँ कि यहाँ मैं एल्को मार्केट में कुछ उसके लिए ले लूँ. सो आई एम नॉट लाइक रियली क्रॉसिंग माई बजट्स ऑल्सो, एट द सेम टाइम आई एम गिविंग हिम समथिंग टू मेक हिम फील स्पेशल. स्पेशल से याद आया, Krishu के लिए हम लोग ने बहुत एक कुछ ज्यादा ही स्पेशल चीज ली है, इसीलिए यू नो समटाइम्स यू फील कि चल आई एम स्पेंडिंग सो मच ओवर हियर, देन यू नो फॉर माई सेल्फ आई स्पेंड दिस मच मनी. होता है, सारे कपल्स में होता है, और ऐसा नहीं है कि हम एक्टर्स है एंड यू नो वी लाइक ओ एवरीथिंग इज यू नो लाइक हंकी डोरी, ऐसा नहीं है. चल झूठा. अपने अपने हमारे टारगेट्स होते हैं, एक्सपेक्टेशंस होते हैं, होता है ये सब यू नो. सो आई वाज लाइक ठीक है, अभी बस मैं पहुंच गई हूँ. एज यू कैन सी ऑलरेडी यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं, दिस इज द फेमस एल्को मार्केट. मुझे बेबी के पास भी वापस जाना है, तो लेट्स जस्ट क्विकली गो एंड पिक अप समथिंग स्पेशल फॉर मी. ओके बाय. दिखाओ ना ये जो सेट है ना, ये वाला वेरी कूल. और शॉर्ट्स दिखा दो. नाइस. ये सब मुझे थोड़े से लाउड लग रहे हैं. आई थिंक आई प्रिफर दिस ओनली. मुझे ये शर्ट काफी कूल लग रहा है. वो वाला जैकेट भी अच्छा लग रहा है. नहीं देखते हैं, ये वाला भी निकाल दो. नहीं ये अभी इन पर्सन मेरे को थोड़ा सा लाउड लग रहा है.
ये फर्स्ट वाला भी दिखा दो, फर्स्ट वाला, ये वाला भी अच्छा लग रहा है। ठीक है, ये दोनों यहाँ पे रख दो, दे रियल नाइस शॉट्स। ये जो लास्ट वाला है ना, ये वाला भी दिखा दो, या वेरी गुड। इसमें छोटा साइज है क्या? देखो, हाँ देख लो, कॉर्डरॉय का है, सो नाइस, माय गॉड, वेरी लवली, बहुत अच्छा है ये, सुपर। अब अच्छा ये दिखा दो फिर, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लग रहा है मुझे, ये दिखा दो। लेकिन इसमें भी ये साइज तो एम है आपके पास, इसमें भी एस नहीं है? अरे यार, इतना कूल प्रिंट था, शिट। ये कितने का है? 600। अच्छा ओके, तो ये अच्छा है। फाइनली मैं ये ले रही हूँ, आई लव ब्राउन्स एंड बेजेस, और मैं ये ले रही हूँ। ये भी एक्चुअली बहुत ही अच्छे हैं, बट आई डोंट नो, माय हार्ट इज कम ऑन दीस टू, आई थिंक दे आर लिटिल डिफरेंट, तो मैं ये दोनों ले रही हूँ, तो ये आप साइड में रखो। ऑनेस्टली मुझे ये भी बहुत अच्छा लगा था, बट ये शॉर्ट्स मुझे थोड़े से शॉर्ट लग रहे हैं, तो शॉर्ट्स आर अ लिटिल शॉर्ट। क्या क्या कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? तो मैंने वो साइड में करा दिया, अब मैं यहाँ आई हूँ, ये शॉप में आई हूँ, यहाँ से मैं पहले ले चुकी हूँ, शर्ट्स ले चुकी हूँ, इसलिए मैं देखती हूँ यहाँ पे और शर्ट्स है। ओके, अब इसके प्राइसेस बता दो मुझे। तो ये 650, ये 650 और ये 550। ये ब्लैक वाला जो सेम मटेरियल उस शॉप में 600 का है, सेम चीज, उनको पूछो, मैंने शॉर्टलिस्ट भी करके रखा है, ये 600 में दे दो, सेम प्राइस, मैं आपको उससे नहीं कम बोल रही हूँ। एल्कोम आके रहा हूँ ना, मैं थोड़ा बार्गेनिंग नहीं करूंगी ना, तो मुझे खुद नहीं अच्छा लगेगा, ऐसे मेरे को इंसल्ट लगेगा। बढ़ा क्या आपने, 50 रुपए तो बढ़ा दिया, 50 रुपए कम करो, इसको 600 में दे। चलो ये दोनों शर्ट्स मैं यहाँ से ले रही हूँ और वहाँ से वो दोनों शर्ट्स ले रही हूँ। जिस राह पे तुम चल रहे हो बेटा, एक दिन बुरी तरह फंसोगे। मैं वापस इस दुकान में आ गई और आई एम सो कंफ्यूज्ड, ये दो है और ये है, और इनमें से मुझे लेना है दो, क्योंकि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी वो ब्लैक एंड व्हाइट ले लिया है और वो ब्लू ले लिया है, तो ये वाला ब्लैक एंड व्हाइट मैंने स्किप आउट कर लिया है। कंफ्यूजिंग, अपने लिए इजी होता है, लोगों के लिए बहुत मुश्किल है। ये तो चाहिए ही मुझे, चलो तीनों दे दो। बहुत पैसे अपने पास? वाओ, सच लवली क्वाड सेट्स, ये देखो ये क्वाड सेट्स यहाँ के भी कितने अच्छे हैं, रियली लाइक दिस कलर्स, लवली। चलो मेरे दो बैग्स रेडी, आपको मिल गया ना? मैम कितनी बार किया? दो बार शायद किया है मैंने, शायद दो बार पे कर दिया है, और इन लोगों ने लकीली मुझे रिमाइंड किया है, क्योंकि नेटवर्क नहीं है इसलिए शायद मैंने दो बार किया है, उसे ना हो पाएगा। सो स्वीट ऑफ देम, इन्होंने वापस रिफंड कर दिया, नहीं तो मैं घर जाती, एक तो मुझे शायद पता भी नहीं चलता, और अगर पता चलता भी, मुझे लगता मैं इतनी बेवकूफ हूँ, ये मेरे लिए सबक है, आई नॉट हैव जस्ट लेट इट गो, थैंक गॉड के मतलब उन्होंने मुझे बताया। लुक एट दिस, इट्स रियली सो स्मार्ट, जब पतली हो जाऊंगी ना तब ले लूंगी। लुक एट दिस अमेजिंग ब्लाउजेस, सो स्मार्ट, व्हेन आई एम थिन आई शुड कम बैक। ओह माय गॉड, यही प्रॉब्लम है अगर आप बाहर एल्को मार्केट में जाते हैं, तो कोई ना कोई अपने लिए भी चीज पसंद आ जाती है। सच ए नाइस ड्रेस, बहुत ही स्मार्ट है यार। भैया कितने की है ये? 1050। वेरी स्मार्ट। भैया कितने की है ये? 650। क्या बोला आपने अभी? ये देखो, ये वही था जो शाहजहां ने मुमताज को गिफ्ट किया था। ये वही था जो शाहजहां ने मुमताज को गिफ्ट किया था? क्या बात है, उस टाइम पे पैंट पैंट मिलता था? Yes. क्या बात है, आपकी क्रिएटिविटी के तो दांत देनी पड़ेगी। थैंक यू। व्हिच शो ऑफ माइंड डिड यू वॉच? फॉर अ वेरी शॉर्ट टाइम। नो, शी हैज बीन वाचिंग लाइक एनीथिंग, दैट्स व्हाई वी कुड रिकॉग्नाइज यू, बिकॉज़ वी वॉच ऑन रिपीट मोड। या थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। श्योर श्योर श्योर। मेरे को ये क्वाड सेट बहुत अच्छा लगा और ये भी बहुत अच्छा लगा, दोनों मैं ले रही हूँ। अभी मैं आई हूँ दूसरे के लिए शॉपिंग करने, आदि के लिए, लेकिन आई एम गोइंग टू बाय दीज टू, बिकॉज अरे ऑल द वे मैं आई हूँ, तो अपने लिए भी कुछ लेना चाहिए ना। और अपने से याद आया, वहाँ पे है द फेमस एल्को मार्केट, और मैं जाऊंगी पानीपुरी खाने, इतना तो बनता है। तीखा चाहिए भैया, ओनली तीखा, नो मीठा। ये शेल्स वाले कितने के हैं? 450। और ये वाले? ये सब 450। सब 450। दिखाओ ना ब्लैक वाले। शेल्स वाले में मुझे डाउट आ रहा है, बिकॉज शायद वो निकल जाएंगे, लेकिन व्हाइट वाला मुझे काफी स्मार्ट लगा, तो मैं व्हाइट वाला ले रही हूँ। सिर्फ मैं किसके लिए आई थी शॉपिंग करने, और मैं क्या कर रही हूँ?
₹300 की चप्पल ली है मैंने। आई एम रियली रिमेम्बरिंग माई अर्ली डेज इन बॉम्बे, बिकॉज उसके बाद शायद मैं यहाँ पे आई नहीं हूँ शॉपिंग करने के लिए। आज मुझे काफी मतलब एक्साइटिंग लग रहा है। आई नो उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती, एक दो महीने से ज्यादा वो रहता नहीं है, बट यू जस्ट फील सो एक्साइटेड दैट यू गॉट समथिंग फॉर सो सस्ता। पर उसने मुझे 300 रुपीज में दिया है, पूछो उसको। अरे आप 350 लगाओगे, वो 300 में दे रहा है, मैं क्यों लूं? 300 में दे दो। अपने लिए कुछ ले लिया, मैंने आदि के लिए कुछ ले लिया, अब मुझे दीदी के लिए भी कुछ लेना है, नहीं तो वैलेंटाइंस डे है आज और मुझे उनको भी कुछ गिफ्ट देना है, बिकॉज ऐसा नहीं अच्छा लगता ना कि सबके लिए लिया लेकिन उनके लिए नहीं लिया, तो उनके लिए भी मुझे लेट्स बाय समथिंग फॉर देम। यार ये कितनी ऑसम है यार। ये दो हार्ट वाले बहुत क्यूट है, ये वाला कितना प्रिटी है, लुक एट दिस, सो प्रिटी। ये मैं दीदी के लिए ये लूंगी। कब ले रही हूँ मैं ये? 1, 2, 3, 4, 5 क्लिप सारे के सारे 1000 रुपीज में। मुझे लगा एल्कोम अगर अभी थोड़ा सस्ता हो गया, कुछ सस्ता वस्ता नहीं है, सब एक्सपेंसिव है। क्या सस्ता है, कुछ सस्ता नहीं है, सब इतना एक्सपेंसिव हो गया है। फाइनली मैं गाड़ी के अंदर बैठ गई हूँ और मैंने इतना सामान लिया है, क्या मैंने बोला कि अरे बाप रे मैं सिर्फ आदि के लिए शॉपिंग करूंगी, बजट में रहना। मैं तो मतलब मैंने ऐसे शॉपिंग की जैसे पता नहीं क्या हो गया है मुझे। मैंने आदि के लिए फाइनली लिए है 5 शर्ट्स, मैंने अपने लिए लिए है 3 चप्पल, मम्मी के लिए 1 चप्पल, दीदी के लिए क्लिप्स, आदि के लिए 5 शर्ट, वो तो मैंने बोल दिया ना। माई गॉड, आई हैव शॉप टिल आई हैव एक्चुअली ड्रॉप्ड। चलो लेट्स गो होम गाइस, नहीं तो मैं और भी चीजें खरीदूंगी। बट दिस वाज फन शॉपिंग इन एल्को मार्केट आफ्टर सो लॉन्ग, आई हैड अ ब्लास्ट। अब मेरा बैंक अकाउंट भी ब्लास्ट होने वाला है क्योंकि मैं बहुत स्पेंडिंग की। एक्चुअली क्या है कि यहाँ की प्राइसेस भी थोड़े चेंज हो गए, इट इज नॉट वेरी चीप एनी मोर। ऑफकोर्स अगर आप मॉल में जाओगे यू विल एंड अप स्पेंडिंग अ लॉट मोर मनी, बट स्टिल जो पहले ऐसे 100-150 में मिल जाते थे वैसा नहीं था। 300, 500, 600, 700, 1000 ऐसी चीजें में है, बट इट्स फाइन। ऑब्वियसली कॉस्ट ऑफ लिविंग इज गोइंग हाई फॉर एवरीवन, सो बट इट वाज रियली गुड फन गाइस, आई हैड अ लॉट ऑफ फन डूइंग दिस। चलो लेट्स गो बैक होम। मुझे भी प्याज चाहिए। आज सबके लिए गिफ्ट है घर पे। आदि के लिए गिफ्ट है, दीदी के लिए गिफ्ट है, दीदी के लिए गिफ्ट है और बेबी के लिए गिफ्ट है। सबके लिए गिफ्ट है, सब अपने अपने गिफ्ट देखेंगे थोड़े टाइम में। पहले नाइन आई फिर तेरा गिफ्ट। हेलो गाइस, तो ये हम लाए हैं बेबी के लिए, ये एक हाई चेयर है फ्रॉम द ब्रांड नूना, ये है कार सीट है। तो आज हम हाई चेयर को अनबॉक्स करेंगे और उसको अच्छे से सेटअप वेटअप करेंगे, देखते हैं इसमें क्या है। वैसे आपको तो पता ही है इस घर का हैंडीमैन मैं हूँ, इलेक्ट्रिशियन, कैमरामैन, हैंडीमैन और कभी कभी पंचिंग बैग, दोनों सबसे मैं हूं। तो अभी चलो इसे हॉल में लेते हैं। और क्या तुम एक्साइटेड हो अपने गिफ्ट देखने के लिए? ओह यस, चलो ठीक है इसको खोलते हैं। चलो थोड़ी सी पढ़ाई मुझे करनी पड़ेगी, वैसे मुझे जरूरत नहीं पड़ती है ज्यादातर मैनुअल कभी, लेकिन अभी ये खोलेंगे कहीं मैं फंस गया तो वो मैनुअल पढ़ लिया। आदि तू खुद मैनुअल लिख सकता है? मैं खुद मैनुअल लिख सकता हूँ लेकिन वो कोई पढ़ नहीं सकता क्योंकि मेरी हैंड राइटिंग बहुत खराब है। वो तो हाँ सच में, तेरी हैंड राइटिंग के बारे में मैं कुछ बोल भी नहीं सकता। ये आ गया है हमारा मेन चेयर जहाँ पे बेबू बैठेगा और मजे से नाश्ता पानी खाना पीना सब करेगा। सीम्स क्वाइट कंफर्टेबल, मैं तो नहीं बैठूंगा लेकिन कृष्य बैठेगा, वो तो पता ही देगा, वो तो बोलता भी नहीं है तो पता ही चल जाएगा। और दीज ग्रूव्स गो इन हियर, तो अभी देखते हैं क्योंकि ऐसा ना हो कि दिखने में इतना सिंपल है उससे ज्यादा कुछ एक दो स्टेप्स हो जो हम मिस कर गए जिसकी वजह से बेबी की सेफ्टी कॉम्प्रोमाइज हो, तो वो हम नहीं चाहते। यहाँ पे एक छोटा सा बटन है, इसको मैंने पुल किया तो ये ऐसे ऊपर हो गया, यहाँ पे दिखाया भी है, ये अनलॉक हो गया। अनलॉक होने के बाद इसमें हो गया स्लॉट, अब ये हो गया लॉक, सीट फिक्स्ड, नेक्स्ट इज द ट्रे। कोई वेट कर रहा है? कोई वेट कर रहा है? ओ क्रिशु इज वेटिंग, ही यूज़ हिज न्यू चेयर। ओ माय गॉड, सॉरी आई टू मेक यू वेट बट आई विल बी डन इन अ मिनट। लॉक्ड इनटू प्लेस, आई थिंक
we are good to go. So Krishu is in safe lap, I'll say. और अभी उसको रखेंगे उसकी नई चेयर पे, देखते हैं उसका क्या रिएक्शन, उसको पसंद आती है कि नहीं। Happy Valentine week, Happy Valentine week। और अभी हमारा Valentine है ना बाबू, खिलाएंगे इसमें बिठा के। ओके देखो उसका एक्सप्रेशन देखो गाइस, सिंपल खाने वाला है बनाना। तो मैं खुद लग रही हूँ। ये सब मेरा आज का शॉपिंग है। मैंने जब ये व्लॉग शुरू किया था तो मैंने कहा था कि यू नो मुझे आदि के लिए कुछ लेना है, लेकिन आपको पता है, इसको अभी तक नहीं पता कि मैंने क्या क्या लिया और मैंने क्या क्या किया है वहाँ पर। बट एनीवे लेट्स स्टार्ट। एक्चुअली आई शुड हैव रैप्ड द गिफ्ट्स, बट मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ। ये पहले तुम्हारे लिए, तुम खोलो यार। अरे यार मैं खोलू यार, ओ माय गॉड, तो बढ़िया लग रहा है। दिखाओ ऑडियंस को भी दिखाओ। मैं नहीं दिखाऊंगा। जादू के पिटारे में से क्या निकला है? जादू के पिटारे में से निकला है शॉट। क्या बात है यार, नेवर लुक बैक। पर ये पढ़ने के लिए तो पीछे देखना ही पड़ेगा। ठीक है यार, लेकिन सही शर्ट है यार, डेनिम। तुझे पता है डेनिम की जो शर्ट्स होते हैं ना, वो तन्वी को इतना शौक है, वो हमेशा मुझे बोलती है तू डेनिम का शर्ट क्यों लेता है, डेनिम का शर्ट क्यों लेता है। मुझे कभी कोई अच्छा मिला ही नहीं, मुझे कभी पसंद आया ही नहीं। आज ये देख के मुझे लग रहा है कि ये एक शर्ट है जो मैं पहनूंगा। कितने का है? ए, ये सब नहीं देखना है यार। ओह माय गॉड, वेरी नाइस, वेरी नाइस, मजेदार। और इतना ही नहीं भाई, One more tablecloth. मैंने ऐसे ही मजाक में बोल दिया, but it's a nice shirt. मुझे ऐसा लग रहा है थोड़ा मेरे लिए बड़ा होगा। वो इसका स्टाइल है, थोड़ा ओवरसाइज शर्ट का। थोड़ा ओवरसाइज, बताइए ना आपको भी क्या क्या करना पड़ता है। ये it's a cool shirt. मेरे लिए है दो शर्ट। नहीं दो शर्ट नहीं है, दो शर्ट नहीं। पिटारे में से और भी सामान निकलेगा। ये है पिटारा नंबर टू। यहाँ पे तो मुझे और कुछ दिख रहा है। ओह माय गॉड, वाओ, व्हाट अ कूल शर्ट यार, आई लव इट। रियली आंटी, आई लव इट, व्हाट अ नाइस। सिर्फ YouTube के लिए मत बोल, पता चले कि वीडियो कट हो और वो बोलेगा ठीक है ये ठीक है। जबरदस्त है, आई लाइक कलर, इट्स अ नाइस म्यूटेड, यू नो नॉट टू लाउड काइंड ऑफ कलर। जरा कमेंट करके बताइए मुझ पे कैसा लगेगा, कौन सा पहनूं पहले, कौन सा अच्छा लगेगा। आई लाइक इट अ लॉट। One more shirt. ये आदि को पता नहीं पसंद आएगा कि नहीं, but it's my color. This is beige and brown, which I like. It's very nice. I really like it. Like it? It's very nice. I love the color. थोड़ा म्यूटेड है, इतना कुछ लाउड नहीं है। मानना पड़ेगा मेरे साथ रह के तेरी चॉइस तो अच्छी हो ही गई है। जब तू मेरे साथ नहीं रहती थी ना, तब तेरी चॉइस इतनी अच्छी नहीं थी, पता है क्यों? क्योंकि तब तेरी चॉइस मैं था। अभी तू मेरा चॉइस है। ठीक है, ओके, लास्ट एंड फाइनल। ओके, दिस इज आल्सो नाइस, ना सब म्यूटेड म्यूटेड ही लिए मैंने। या दिस इज आल्सो नाइस, आई लाइक इट अ लॉट। Little tinge of purplish and pink. ये पूरा pink shirt लेते शायद वो नहीं पहनता। नहीं मैं पहन लेता, बस फिर भी मुझे बहुत अच्छा लगा। Oh, finally guys, क्या बात है यार, मम्मी मैडम ने तो बढ़िया shopping की है। Yes. जब हम अंदर जाएंगे तो उसके टाइल्स वर्क्स पढ़ के देखेंगे कितने का चुना लगा। चुना तो मुझे और लगा ही, क्योंकि मैं सिर्फ शर्ट लेने गई थी और मैंने क्या क्या ले लिया। और मैंने एक और चीज ली दीदी के लिए, जो कैमरा के पीछे है। आज वैलेंटाइन वीक है, इसलिए दीदी के लिए हार्ट शेप का। अरे माय गॉड, दीदी एक्टिंग मत करो, सच बोलो, अच्छा लगा कि नहीं लगा? इससे भी अच्छा एक बहुत बढ़िया चीज है दीदी, जब आप जाओगे घर और आप कोई फंक्शन में जाओगे तब आप ये क्लिप लगाना। ये देखो कितनी प्यारी क्लिप है, बहुत सुंदर है, है ना? ये लगाओगे क्लिप और पीछे ये लटकेगा। कैन यू सी द डिटेलिंग ऑन दिस? या इट्स सो नाइस, वेरी नाइस, थैंक यू, थैंक यू। ये वैलेंटाइन डे का गिफ्ट तेरे लिए कुछ नहीं है, तेरे लिए मैं हूँ, ठीक है?
हाय गाइस, जैसा आप लोगों ने कल देखा तभी हम सबके लिए गिफ्ट लाई थी और प्लान तो ये था कि मैं भी उसके लिए गिफ्ट लेके जाने वाला था। कल मैं थोड़ा मीटिंग में था तो मैं थोड़ा बिजी था, मुझे वहाँ लेट हुआ, फिर मुझे घर जाना था क्योंकि क्रिशु की गिफ्ट जो थी वो हमें खोलनी थी उसके टाइम पे, क्योंकि वो एक टाइम पे खाना खाता है तो ही वॉन्टेड कि वो अपने नए चेयर पे बैठ के खाना खाए, इसलिए फिर मैंने कल स्किप किया। तो अभी मैं जा रहा हूँ, मैंने रास्ते में आते आते वो एक जूडियो देखा है तो मुझे लगता है जूडियो में उसके लिए कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग मिल ही जाएगा। तो अभी मैं जा रहा हूँ जूडियो, उसके लिए कुछ गिफ्ट खरीदूंगा और फिर चलते हैं घर पे और उसको दिखाएंगे और होपफुली उसको मेरी पसंद है। तो प्लीज प्ले फॉर मी गाइस, क्योंकि मुझे पता नहीं है मैं जो सिलेक्ट करूंगा वो पसंद आएगा कि नहीं, बट आई होप कि उसको पसंद आएगा। स्टोर में जाके मैंने बात कर ली है क्योंकि मैंने उनको बोला है कि इसमें से 90% चीजें तो चेंज होगी, एक्सचेंज होगी, तो एक्सचेंज कर सकते हैं कि नहीं। उन्होंने बोला हाँ कर सकते हैं, अभी देखते हैं इसको क्या कुछ पसंद आता भी है कि नहीं आता है, मुझे पता नहीं इसकी पसंद ना पसंद। और गाइस ये बहुत ही ऑर्गेनिक हम शूट करे, सच में मैंने देखा ही नहीं इसके अंदर क्या है। इसने नहीं देखा यार, आपने तो देखा, अभी तो शॉपिंग करके आया हमें, बस वो जब आया था घर पे मैंने देखा कि कुछ पिंक अंदर है। कुछ पिंक अंदर है, पिंक किसका फेवरेट कलर है, पिंक तो इसे चांद से भी दिख जाएगा। फर्स्ट थिंग इज रिटर्न में नहीं जाएगा, अप्रूव्ड। और तुझे भी कभी कभी मैं पहनाऊंगी, फिर मैं रिटर्न में जाऊंगा। आइटम नंबर टू, लेकिन इसके नीचे अगर मैं टाइट कुछ टाइट्स पहनूंगी ना तो ये थोड़ा सा ऐसे ऑफ शोल्डर मतलब स्टाइल में जाएगा। मैं इसके नीचे टाइट पहनूंगी ना अच्छा। ये तो मुझे पता है 99% तुझे पसंद नहीं आएगा, मुझे पसंद आया तो मैं लेके आया क्योंकि एटलीस्ट उसका जो अमाउंट है वो क्रेडिट रहेगा, तो ये मैडम जाके कुछ एक्सचेंज कर सकती है। अच्छा सक्सेस बताओगे करने अच्छा लगा बता। सक्सेस बता ना, मैं क्या है? ये क्या है? ये है ड्रेस चिकन करी की, क्या है? करी नहीं है, चिकन करी है और ये 100% वापस जाएगा। ये 100% एक तो क्योंकि इसको लगा कि मेरे पेट में अभी भी 3-4 बच्चे। एक सेकंड इन माय डिफेंस मैंने पूछा था इसको तेरा साइज क्या है, इसने बोला था एम। नहीं तुझे पूछा था एम या एल, मैंने बोला एम। ये भी मेरी गलती है तो तू बोलती है। अरे ये क्या बात, तो मेरा साइज शायद नहीं है। नहीं है ना, तो एम ही आएगा। ये तो बहुत ही बड़ा आदि, ये मैं 2-3 फिट हो सकते हैं। ओके रिटर्न वाली आइटम यार तेरे, ये भी शायद जाएगा रिटर्न में। ये मुझे बहुत पसंद आया और ये पहने की तो बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन शायद उसको पसंद नहीं आएगा फिर भी। वाओ दिखा, ये तो मैं जरूर पहनूंगी। ये मुझे बहुत पसंद है, लेकिन ये बहुत बड़ा है। ये बहुत बड़ा नहीं है, दिस इज एंटी फिट, दिस इज बैगी फिट, लिखा भी बैगी फिट होगा, लेकिन वाइड लेग। ये नहीं बोल रही हूं कि मैं, ये बड़ा है, मैं बोल रही हूं ये बहुत बड़ा है। 34 है, मेरा वेस्ट अभी 34 हो गया बेबी की बार, बट दिस इज दिस वी हैव टू चेंज साइज, मैं इसका वो नहीं चेंज करूंगी। हां 100% पसंद आया तो ये रिटर्न मुझे बहुत पसंद है, उसके पॉकेट्स देखो इतने कूल है। ये आजकल बहुत ऐसे सब बच्चे जो है ना जेनजी वो सब पहन रहे हैं। मैं जेनजी नहीं, लेकिन मुझे फिर भी पता है, इसलिए मैं तुझे फील कराने के लिए आया हूं। जेनजी एक्स डोंट वरी। और एक फाइनल आइटम, ये शायद इसको नहीं चाहिए थी, मैं फिर भी ले आया, मैंने बोला कुछ नहीं तो कम से कम क्रेडिट रहेगा, 2-3 आइटम एक्सचेंज करके उसके बदले कुछ एक जो पसंद आए वो ले लिया। लेट्स सी इसका क्या रिजल्ट है। 1 2 शूज, ओह यस दे आर वेरी स्मार्ट। Look at these shoes guys, बहुत स्मार्ट है, मुझे ये बहुत पसंद है। लेकिन ये साइज बड़ा है, साइज बड़ा है, लेकिन फिर भी मैं लेके आया क्योंकि मैंने बोला कि कम से कम ये रहेगा, पहन के देखना अगर बड़ा लग रहा है ना तो वहाँ पे जाके साइज एक्सचेंज कर लेना। और इसका एक लाइटर शेड था उसमें थोड़ी सा था, बट वो कलर से ज्यादा ये कलर मुझे पसंद है। ये वापस एक्सचेंज में जाएगा, ये बड़ा है मुझे देख के पता चल रहा है, लेकिन खाली साइज के लिए, खाली साइज के लिए। ये एक्चुअली अप्रूव्ड है, ये भी अप्रूव्ड है, ये सिर्फ मैं छोटा साइज लूंगी, ये भी मैं ट्राई करती हूँ। मुझे लगता है अगर बहुत बैगी होगा तो शायद मैं इसको वो करूंगी। ये मेरे साइज का तो लाया है, बट वी हैव गॉट गुड स्टफ, चॉइस मेरे साथ थोड़ी थोड़ी अच्छी हो गई है। एंड थैंक यू एंडी।
थैंक यू गाइस सो मच फॉर वॉचिंग दिस ब्लॉग. लाइक आई सेड बिफोर, हम लोग ने एक्चुअली डिसाइड किया था कि ये इस साल हम लोग अब एक दूसरे के लिए कुछ ज्यादा एक्सपेंसिव चीजें नहीं लेंगे. एक्चुअली हमने डिसाइड किया था कि कुछ भी नहीं लेंगे बिकॉज बेबी हैड कम दिस ईयर, सो मेनी एक्सपेंसेस, लाइक एवरी कपल हु हैज अ बेबी वी ऑल्सो हैव यू हैड यू नो ऑल दीज रिस्ट्रिक्शंस कि ये नहीं करेंगे वो नहीं करेंगे, बेबी के लिए ये करेंगे या बेबी के लिए वो करेंगे, यू नो ऑब्वियसली वी वॉन्टेड टू मेक ईच अदर फील स्पेशल, इसलिए हम लोगों ने छोटी छोटी चीजें से अब एक दूसरे को खुश किया है. जैसे कभी कभी ऐसा आपको लगता है कि ओके इस साल थोड़ा हमें येलो करना है, पर कुछ छोटी छोटी चीजें अगर एक दूसरे के लिए करेंगे तो अच्छा है, तो दोनों खुश रहेंगे और मजे बनते रहेंगे. Yes, and it's not about the big things all the time. You know, sometimes small small things also can make your partner so happy. Just tell me that. Sometimes I get her a chocolate and she is happy with just a chocolate. So it's not about you know what you buy. It's just about that gesture. ये मुझे बहुत late समझ में आया शादी में, लेकिन मुझे समझ में आ गया है तो मैं आपको बता रहा हूँ भाई कि ऐसा होता है. Anyway, guys, we hope you guys liked the video. Please subscribe करें, इस video को like करें. वो जब आप like करते हो तो YouTube के एल्गोरिथम को पता चलता है कि हम कुछ अच्छा बना रहे हैं, तो वो हमारे वीडियो को थोड़ा और प्रमोट करता है, तो हमारी थोड़ी हेल्प हो जाती है. तो प्लीज शेयर करें इसे अपने दोस्तों के साथ, लाइक करें, सब्सक्राइब करें. आपको अगर कुछ पसंद आया, आपको हम दोनों की कौन सी आर्टिकल में से क्या क्या पसंद आया, जो मैं लाया वो ज्यादा पसंद आया, ये लाई वो ज्यादा पसंद आया, क्या पसंद आया वो सब बताइए भाई हमें इसी कॉमेंट्स में. आप भी अपने स्पेशल वन के लिए कुछ ऐसा छोटा मोटा करते हैं तो वो भी हमें लिख के बताइए कि भाई आप क्या करते हैं और हमें और क्या करना चाहिए, तो वो सब बताइए कॉमेंट्स में. और Bye. See you in the next video. Bye.